Hi, hello, namaskar, and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. माशाल्लाह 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 जो कोहिनूर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं उसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक लफ्ज़ निकलता है माशाल्लाह। खुदा की शान है जिसने ये नायाब और बेइंतहा खूबसूरत बच्चे को बनाया है। माशाल्लाह से झालर, कलर कॉम्बिनेशन, खूबसूरती आप ख़ुद देख सकते हैं, क्योंकि ऐसी चीज़ की तारीफ़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। माशाल्लाह से इसका नाम हमने छोटा कोहिनूर रखा है। माशाल्लाह से बेइंतहा चंचल, खूबसूरत, एक नंबर कलर कॉम्बिनेशन। माशाल्लाह से इन शॉर्ट सिर्फ एक लफ्ज़ आता है, कंप्लीट पैकेज है माशाल्लाह। 6 दांत पे है बच्चा, 95-98 kg अप्रॉक्सीमेटली, 38 इंच हाइट, बेहद अग्रेसिव और कंप्लीट खिलौना है अल्हम्दुलिल्लाह। इसके करंट ओनर का नाम इमरान भाई है और जी हाँ, ये बकरा फॉर सेल है। अगर आपको इसको ख़रीदने में इंटरेस्ट हो तो आप डायरेक्टली मुझे कॉल कर सकते हैं या आप डायरेक्टली इमरान भाई को भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं इमरान भाई का भी नंबर स्क्रीन पे दे दूंगा। हमारा फार्म शिवापुर दरगाह के नज़दीक जो पूना में स्थित है वहाँ है। दरगाह से अराउंड 7 किलोमीटर्स आगे, और अगर आप बॉम्बे से आ रहे हैं तो हाईवे पकड़ के अगर आप आते हैं तो मैक्सिमम 2.5 से 3 घंटा लगेगा। इंशाल्लाह मैं आपको आगे की वीडियो के अंदर वो बेहतरीन कोटा दिखाऊंगा जो हमारे फार्म का सबसे बड़ा कोटा है। अल्हम्दुलिल्लाह उसका नाम सिकंदर है। 6 दांत माशाल्लाह, 125 से 130 kg only mouth fed. At last, thank you very much for watching our video and take good care of yourself and see you soon inshallah. Allah Hafiz.